So the time update is 8:23 PM with 28 degrees Celsius. It's drizzling right now. Actually not. ये तो सूखा ही रहता है क्योंकि ये वो डिफरेंट है. बाजू से गीला नहीं ना. नहीं. So I'm glad अभी नहीं हो रही है बारिश. में जल्दी से घर भागता हूँ. आज मैं उसी वक्त ऑफिस आ गया लगभग 2:30 बजे. उस वक्त से 3 बजे से मैच चालू हो गया और इंडिया हार गया. फीलिंग सो सैड बट इट्स ओके. फीलिंग very upset but had good food. विमसम नहीं इसमें नहीं, हार्ले में आता. जानवी इज़ आस्किंग कि पीछे से कीचड़ नहीं आएगा, तो वो हार्ले में आता. एक्चुअली हम लोगों को हार्ले में एक्रेलिक शीट लगवाना है. जानवी एक्रेलिक शीट लगवाना है, याद रखिए. बैंड्रा नहीं, यहीं पे लग जाएगा. एक्रेलिक यार, वो नॉर्मल कोई भी कारपेंटर नाप लेके जाएगा और लगा देगा. तो आई जस्ट लव माई बुलेट. दिस इज़ माई डैड्स बुलेट. बट इसको हमने बनवाने में लगभग 1.5 लाख रुपए खर्च किए और अब ये इतने अच्छे तरीके से चल रहा है ना, कसम से. आई लव दिस बाइक. लाइक हार्ले है, उसका अपना मज़ा है, बट बुलेट तो कुछ अलग ही है. आई जस्ट लव दिस थिंग. तो विमसम नाम है ना. विमसम वो है. तो विमसम वो से आया था हमारे लिए चिकन फ्राइड राइस था ना. शेजवान चिकन फ्राइड राइस एंड सम कोरियन बारबेक्यू चिकन. सो आई जस्ट एन्जॉयड, क्योंकि मुझे इतनी ज़्यादा चक्कर आ रही थी ना. मुझे बहुत ज़्यादा चक्कर आ रही थी. मुझे लग रहा था कि शायद चश्मा के वजह से हो रहा है, लेकिन वो चश्मा के वजह से नहीं था. दैट वाज बिकॉज ऑफ वो पास ड्रिजलिंग शुरू हुआ है. चलो बाय. आई हैव टू रन. होपफुली कि बारिश ना हो. एक्चुअली आई थिंक वो बारिश नहीं थी. हाँ, तो मुझे चक्कर आ रहा था, तो मैंने सोचा फटाक से ज़ोमेटो से ऑर्डर कर देते. जानवी करते रहती है ऑर्डर, तो मैंने बोला जानवी को कि प्लीज़ ऑर्डर इट फॉर मी ऑल्सो. बट यू नो वॉट, जब भूख लगी थी और ऐसे भी ईश्वर जब किसी चीज़ को डिले करते हैं ना. आज देखो, एक तो इंडिया भी हार गया. यू वॉन्ट बिलीव, 1 घंटे बाद आया वो, और मुझे चक्कर आ रही थी भूख के कारण. आई वॉज फीलिंग लाइक पेंटिंग. और मैं छोटे स्क्रीन पे देख रहा था अपने माइक्रोसॉफ्ट सरफेस प्रो पे. तो इट वॉज लाइक अ बिट सैड थिंग, बट नो वरीज, इट्स ओके. अभी जो हुआ सो हुआ. एंड देखो, मैं बात कर रहा हूँ तो एक्चुअली पता नहीं चल रहा है, बट it already started raining and it is raining. but तो फिर उसके बाद खाना आया एंड ट्रस्ट में उसके बाद मैच काफ़ी इंटरेस्टिंग चल रहा था. रविंद्र जडेजा ट्राइड डूइंग बेस्ट, बट उन्होंने एक उनका रॉन्ग अंडरस्टैंडिंग, मिसकंसेप्शन के कारण जो है वो 67 पे आउट हो गए इन 57 balls. बट यहाँ द मैच वॉज गुड. धोनी जी भी 2 रन लेने के चक्कर में. आई रियली विश यार इंडिया वॉज इन द वर्ल्ड कप, बट नो वरी. पे क्या कर सकते हैं, जो हुआ तो हुआ. इंडिया इस बार तो वर्ल्ड कप नहीं खेल पाएंगे. 2023 में 2024 में एक्चुअली
होप फॉर द बेस्ट। फिर मैं मैच ही देखा। एक्चुअली आई वाज फीलिंग लाइक कमिंग बैक होम, बट आई थॉट कि मैच इतना इंटरेस्टिंग टर्न लेने लगा ना, जब ये अपना जडेजा जी शॉट वगैरह मारना शुरू किए, फिर तो मतलब काफ़ी मज़ा ही आ गया। फिर मैच अच्छे मुकाम पर आ गया, धोनी साहब आ गए तो मज़ा आ रहा था। लेकिन जब धोनी ने पहला छक्का मारा ना, ट्रस्ट मी, वो अंदर से गूज बम्प दिया था। इट वाज लाइक कि अब जो है हम जीत जाएंगे और अब जो इंडिया जीत जाएगा। लेकिन उसके बाद ही 2 रन के चक्कर में आई फील लाइक सो सैड। मैच देखा और काफ़ी बुरा लग रहा। आई रियली विश कि आज मैं काफ़ी दिन के बाद बहुत समय से पहले ऑफिस चला गया, मतलब अपने वर्क स्टेशन। बट पूरे टाइम मैं मैच ही देखा। ऑब्वियसली एडिट किया, चैनल बनाया, म्यूजिशियन ऑन राइड चैनल का नाम डिसाइड कर लिया। बट जो भी है अभी क्या करें, चला जाए, लेट्स गो। So the time of date is 8:30 p.m. with 28 degrees Celsius. It's haze। 10 जुलाई 2019 बुधवार के साथ आज की सभा यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं कल। ये रहा हमारे सीनियर सिटीज़न।